अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि ये हमारे पास आज 10 एम्पीयर का चार्जर है और आज हम इसे रिपेयर करेंगे। तो इसकी स्क्रू वगैरह खुल रही है, ज़रा निकाल के देखते हैं क्या मसला आ रहा है। पहले हम इसे चेक कर लेते हैं। हम इसकी सप्लाई ऑन करते हैं। कोई लाइट या दो लाइटें लगी होती हैं, कोई भी ब्लिंक नहीं कर रही। और हम इसे ज़रा खोलते हैं। जहाँ लॉक लगे होते हैं उसको दबाते हैं तो ये निकल जाता है। इसी तरह से इधर भी दो लॉक लगे होते हैं, इसे हम क्लिक करेंगे तो ये निकल आएगा। सेम इसी तरह दो लाइटें लगी हैं जो कि नहीं जल रही, और हम इसे पूरा मुकम्मल तौर पर निकाल देंगे। इसमें देख सकते हैं जैसे कि ये काला नज़र आ रहा है। तो आइए चेक करते हैं ज़रा इसमें। हम इसे कंटिन्यूटी भी रख के चेक करेंगे पहले कि बज़र अगर बज रहा है, शॉर्टेज है इसमें कोई, तो ताकि हमें पता चल जाए। जैसे कि यहाँ कोई शॉर्टेज नहीं है, एक बार यहाँ लगती है, एक बार यहाँ लगती है। जैसे कि यहाँ फ्यूज़ लगा होता है, ये इधर सीधा सप्लाई देता है, लेकिन ये फ्यूज़ उड़ चुका है। और दूसरी बार यहाँ डाइवर्ट लगी हुई है, तो ये फ्यूज़ उड़ चुका है। ज़रा फिर हम फ्यूज़ के बाद देखें, जैसे कि शॉर्टेज हो रही है। अब इसको हम निकाल के चेक करेंगे कि किस चीज़ की शॉर्टेज है। ये डाइवर्ट की शॉर्टेज हो सकती है। क्योंकि सप्लाई किसी भी चार्जर की फ्यूज़ से होते हुए, अगर फ्यूज़ नहीं लगा तो इस जगह पे कोई रेजिस्टेंस लगी होगी। अब हम इस डायोड चेक करेंगे ज़रा। शॉर्ट बता रहा है, डायोड को भी शॉर्टेज नहीं बतानी चाहिए। अब हम उसमें से डायोड निकाल के देखेंगे सबसे पहले सारे। अब चेक करेंगे ज़रा इसे। जैसे कि नहीं बज रहा है, 4 मिनट आउट निकाले थे। अब हम इसकी डायोड खराब है। ये इसी की शॉर्ट बता रहा है, यही शॉर्ट बता रहा है। तो अब हम इसकी ज़रा डायोड को हम चेक करेंगे इस तरफ, अभी शॉर्टेज आ रही है या नहीं। तो हम इसको दोबारा कंटिन्यूटी में रखेंगे।
और फिर चेक करेंगे। लेकिन जैसे कि अब नहीं आ रही कंटिन्यूटी, अब नहीं आ रही कंटिन्यूटी, तो हम इसको ऑफ करेंगे और इसको निकालेंगे ज़रा। इसको जैसा कि देख सकते हैं, हम एक दिन बाद ये डाइवर्ट ले आए हैं। और इसे आपको फील करेंगे, चेक कर लेते हैं डाइवर्ट को। और जिस जगह माइनस का निशान है उस जगह पर ये बताएगा। हम अगर ब्लैक रखते हैं तो नहीं, मैं लेकर आया हूँ। मेरा मैं आता हूँ 9 बजे खाऊंगा बोलो। सारे डाइवर्ट ओके हैं। अब हम इसे लगाएंगे। कोई वज़न नहीं बज रहा, तो हम इधर लगा देते हैं इधर से इधर तक के लिए कोई भी रेजिस्टेंस या फिर कोई भी फ्यूज़। तो हमें भाई फ्यूज़ नहीं मिला, तो हम उस जगह पर ये एक बारीक सा वायर लगा देते हैं। और ये
सीरीज पे लगा के चेक करते हैं ज़रा। अभी भी शॉर्टी जा रही है। तो हम इसके बकाया, ये अभी भी थोड़ा बहुत मसला है इसमें। तो ये इसको लगाने के बाद भी बल्ब जल रहा था, तो हमने ज़रा इसको कैपेसिटर को चेक किया, तो कैपेसिटर में बज़र बज रहा है, जबकि कैपेसिटर में बज़र नहीं बजना चाहिए। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये ख़राब है। देखें 00 रीडिंग आ रही है। तो इसका मतलब ये ख़राब है। अक्सर ऐसा होता है कि हम यहाँ पर चेक करते हैं कि तो हम यहाँ चेक करते हैं तो कंटिन्यूटी नहीं बताती, लेकिन जब सीरीज़ में लगाते हैं तो बल्ब जलने लगता है। इसका मतलब इसमें शॉर्टेज होती है, जिसकी वजह से डायोड वगैरह उड़ रहे हैं। तो कंटिन्यूटी हमने चेक करी कैपेसिटर की, ख़राब है ये। अब इस कैपेसिटर को चेंज करेंगे। तो ये कैपेसिटर हमारा ख़राब था, तो हमने ये निकाला है 400 वोल्ट 47 UF, और ये भी, लेकिन इसका साइज़ लंबाई कम है, मोटाई ज़्यादा है। तो हम ये जब भी लग जाएगा कोई मसला नहीं है, लगने की जगह बहुत सारी है। इसका मसला ये था कि ये शॉर्ट है, बिल्कुल ही बज़र बज रहा है, और 00 कंटिन्यूटी आप देख सकते हैं जैसे कि आ रही है इसमें। तो इसका मतलब ये ख़राब है। इसमें बचता है बज़र जब हम इसमें माइनस में लगाते हैं, लेकिन वो थोड़ी देर के लिए बचता है, फिर बंद हो जाता है। अब 47 माइनस पे लगा दिया हमने, माइनस, और फिर ये लगाया यहाँ, देखें नहीं बज रहा ये। अभी हम इसको लगाएंगे इधर। लग गया। अब सीरीज़ में ज़रा चेक करें इसको पहले। नहीं आ रही कंडीशन, ओके है। अब हम इसको डायरेक्टली लगा के देखेंगे ज़रा। ओके की कंडीशन है। तो भाई हम यहाँ ले आए हैं बैटरी पे, हमारे पास बैटरी नहीं थी, तो इधर दुकान में दूसरी लाए हैं, और इधर चेक कर लेते हैं ज़रा इसको। इसकी ग्रीन लाइट जल रही है, ब्लैक वायर हमने लगा दी है माइनस पे ही, और प्लस पे हम लगा देते हैं इसकी रेड वायर। ग्रीन वाइट जैसे कि नज़र आ रही है जलते हुए। अब लाल वायर लगाने के बाद एक लाल लाइट जल गई। इसका मतलब ये हुआ कि चार्जर ओके हो गया है। इसमें से एक डायोड, 2 डायोड और एक कैपेसिटर का मसला था। अब ये लाल लाइट बैटरी को चार्ज करने के बाद बंद हो जाएगी और ग्रीन लाइट दोबारा चल जाएगी।